क्या तुम्हें सिग्मा का असली मतलब पता है? अगर नहीं तो सुनो। सिग्मा का असली मतलब होता है एक ऐसा इंसान जो भीड़ में नहीं चलता बल्कि भीड़ से हटकर चलता है। वो अकेला होता है पर कभी कमजोर नहीं होता। ना उसे तारीफ की जरूरत है ना ही तालियों की आवाज की। वो खुद से लड़ता है और हर दिन खुद को बेहतर बनाता है। सिग्मा बातों में नहीं अपने एक्शंस में यकीन रखता है। वो दिखता कम है लेकिन जब सामने आता है सब कुछ बदल देता है। उसका मिशन साफ होता है, खुद को उस लेवल तक ले जाना जहाँ कोई कंपैरिजन ही ना हो। वो रूल्स फॉलो नहीं करता बल्कि खुद के रूल्स बनाता है। अगर तुम्हें भी सिग्मा बनना है तो मुझे सब्सक्राइब करके कमेंट में सिग्मा लिखो। मैं तुम्हें सिग्मा का बाप बना दूंगा।